जम्मू काश्मीरमधील पहलगाममध्ये पर्यटकांवर झालेल्या गोळीबाराच्या हल्ल्याचा तीव्र निषेध करतो केंद्र सरकारला आम्ही सहकार्य करू दहशतवाद्यांना चांगलाच धडा शिकवला पाहिजे असे राष्ट्रवादी काँग्रेसचे अध्यक्ष शरद पवार यांनी म्हटलंय शुक्रवारी बेळगाव येथील कोरे निवासस्थानी पत्रकारांशी बोलताना त्यांनी हे मत व्यक्त केले जम्मू काश्मीरमध्ये दहशतवाद्यांनी केलेल्या गोळीबाराच्या हल्ल्याचा मी निषेध करतो देशावर दहशतवादी हल्ला करत असताना राजकारण करणं योग्य नसल्याचे ते म्हणाले क्योंकि इसके चलते सीजी संजय को भी आई तो किसने कहा जाऊँगा पहल गांव में अटैक हुआ है इसका मोदी ने बहुत वाइबली हुआ है सर मोदी जी का जो इंटेलिजेंस थी वाइबली हुआ है सत्ता लोग मारे गए इसके बारे में आपका क्या कहना है सर इसका इस वजह कहा है ये सीजी संजय बात ऐसी है जो टूरिस्ट पर हमला हुआ तो खाली टूरिस्ट नहीं इंडिया के ऊपर हमला है और जब देश के ऊपर हमला होता है तो हम सबकी जिम्मेदारी की, की राजनीति छोड़कर गवर्नमेंट एक्शन लेने के लिए कोई कदम उठाते हो तो उनको कोऑपरेशन करो तो ये हमारा अफसोस है कल सभी पार्टी की उसी बुलाई थी मेरे पार्टी के तरफ से भी गए थे और वहाँ यूनानी वर्ष थी यहाँ राजनीति हम जाएंगे नहीं और जो कुछ दहशतवादी फोर्सेस से इनके खिलाफ़ मिलकर काम करके ऐसा तय किया है इसमें कोई कम्प्रोमाइज़ नहीं कुछ दिन रुकी है मगर हम चाहते हैं कि कोई स्टन एक्शन लेने के लिए केंद्र सरकार ने कदम उठाने चाहिए कल कुछ है उन्होंने जिसे ले लिए देखते आगे क्या होता है केंद्र सरकारने लवकरच दहशतवाद्यांचा बिमोड करण्यासाठी कठोर उपाययोजना कराव्यात असेही ते म्हणाले विनोद कोलकार केएमएम मराठी बेळगाव